शानदार और इतनी खूबसूरत आज के इस दिवाली के मेले में मुझे आप लोगों ने बुला कर मेरे हौसलों को बढ़ाया है, उसके लिए मैं बहुत बहुत शुक्रिया आपका अदा करता हूँ। आज की इस विराट दिवाली मेला के हमारे अनिल भाई, हमारे राजा भाई और भी हमारे जितने भी सम्मानित साथी हैं, बहुत सारे ऐसे सम्मानित साथी हैं। अगर सभी लोगों का नाम नहीं ले पाऊंगा तो कुछ लोगों को तकलीफ होगी। मैं बहुत ही शानदार आपका ये आयोजन हो रहा है, ये जो विराट दिवाली का मेला है, जिस तरीके से आप लोग हर साल इसे आयोजन करते हैं, हमें ये लगता है कि इस पूरे क्षेत्र में सभी लोग एक जगह बैठकर जो इस दिवाली को मनाते हैं, हमें ये लगता है कि ऐसे त्योहार और ऐसे मेले से आपस में सभी कास्ट के लोगों में, सभी समाज के लोगों में जो एक प्यार, मोहब्बत, इंसानियत पैदा होती है। हमें ये लगता है कि आप सभी लोग, सभी ग्रामवासी इसे हमेशा हमेशा के लिए इसे कायम रखिएगा। मैं अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए केवल एक मिनट में अपनी बहुत ही कीमती बात आपसे कहना चाहता हूँ। जैसे अभी मेरे एक छोटे भाई ने बहुत ही शानदार और बहुत ही खूबसूरत बात कही है कि हमारा नीलाथू और नीलाथू इस बघेलू क्षेत्र का ही नहीं बल्कि पूरी जनपद बांदा का पिछड़ा हुआ इलाका है। आखिर ऐसा क्यों? इसलिए कि हम सभी लोग अपने बच्चों को एक अच्छी शिक्षा नहीं दे रहे हैं। आज हमारे क्षेत्र में हमारा नौजवान, हमारा युवा जो नशे का आदी होकर जा रहा है, इसलिए मैं अपने प्यारी माँ बहनों से कहना चाहता हूँ कि यदि अगर आपके घर का कोई भी सदस्य या आपका बेटा या आपका पति अगर नशा करता है तो आप उनके सामने हाथ पांव जोड़कर उनको निवेदन कीजिए कि आप लोग नशा बिल्कुल मत करें, बल्कि उसी नशे के पैसे से अपने बच्चों को शिक्षित बनाएं। यदि आप अपने बच्चों को शिक्षित बनाएंगे तो कल को यही बच्चे किसी गांव से डॉक्टर बनेंगे, इंजीनियर बनेंगे, आईएएस बनेंगे, आईपीएस बनेंगे, प्रोफेसर बनेंगे, टीचर बनेंगे और एक अच्छा इंसान बनेंगे। इसलिए मैं अपनी बात को आगे न बढ़ाते हुए सभी लोग इस बात को गांठ बांध लीजिएगा कि हमें अपने बच्चों को एक अच्छी शिक्षा देना है, एक अच्छी तरबियत देनी है, हमें अपने बच्चों को एक अच्छी परवरिश देकर उसे आगे बढ़ाना है, अनिल आठों के नाम को रोशन करना है। इसलिए मैं अपनी बात को खत्म करता हूँ। अगर मुझसे कोई भी गलती हो तो उसे माफ कीजिएगा और सभी लोग अपने आशीर्वाद बनाए रखिएगा। इसलिए आज बहुत सारे प्रोग्राम में गया था, मेरी आवाज भी बैठी है। सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया दिल की गहराइयों से। सभी लोग अपने आशीर्वाद, अपनी दुआएं बनाए रखिएगा। मुझसे कोई भी गलती हो उसे माफ कीजिएगा और अपना आशीर्वाद बनाए रखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। नीलाथू की जनता जिंदाबाद, जिंदाबाद।